हाय फ्रेंड्स, आई एम मुकेश। मैं आज आपको रेडमी मोबाइल में होने वाली प्रॉब्लम जो मेरे साथ हुआ था आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मेरे रेडमी के मोबाइल में कॉलिंग रिंगटोन रेगुलर मोड में नहीं हो रहा था। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैंने रिंगटोन प्रॉब्लम कैसे ठीक किया। वीडियो को एंड तक ध्यान से देखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। लेट स्टार्ट द वीडियो। मैंने रिंगटोन डीएनए मोड ऑन करने के बाद रेगुलर नहीं हो रहा था, साइलेंट होता था। रेगुलर मोड होने पर साउंड नहीं हो रहा था। आप मेरे मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि उस ट्रिक के बारे में जिस ट्रिक से मैंने ठीक किया। उससे पहले आप अपने फ़ोन अच्छी तरह से चेक कर लें। सबसे पहले आप अपने फ़ोन की सेटिंग को अच्छी तरह से चेक कर लें और रिंगटोन की सेटिंग देखो और हो रहा है कि नहीं। मोबाइल रिंगटोन चेंज करके देखो हो रहा है कि नहीं, और रिंगटोन की वॉल्यूम बढ़ा के देखो हो रहा है कि नहीं। सेकंड, आप अपने फ़ोन को रिबूट करके देखें हो रहा है कि नहीं। मैं उस ट्रिक के बारे में बताता हूँ। ये ट्रिक रेडमी मोबाइल के लिए है। मैं अपने रेडमी नोट 7 मोबाइल से करके दिखाऊंगा। सबसे पहले आप अपने रेडमी मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑफ कर ले। स्विच ऑफ होने के बाद आप वॉल्यूम बटन के डाउन वाले बटन और स्विच ऑफ बटन को एक साथ दबाना है। दबाने के बाद एक इंटरफेस ओपन होगा इस तरह से। फास्ट बूट इसे 1 मिनट ऐसे ही रहने दें। 1 मिनट के बाद स्विच ऑफ बटन को 5 सेकंड तक दबा कर रखें। देखो ऑन हो जाएगा। आपको कुछ डाउट होने से कमेंट करें। हाय फ्रेंड्स, आई रिक्वेस्ट यू प्लीज लाइक दिस वीडियो। आप देख सकते हैं कि मेरा रिंगटोन वॉल्यूम शो कर रहा है, अप डाउन हो रहा है। मेरा प्रॉब्लम ठीक हो गया है। थैंक यू वंस अगेन। लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल।